अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज एक बार फिर अक्सर लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं, कॉलें कर रहे हैं कि शाजिम भाई आपने क्या अपने बर्ड्स को बेच दिया है या ख़त्म कर दिया है। नहीं भाई, मैंने नहीं ख़त्म किया। ये देखें मेरे पास मेरे कॉकटेल कितने ज़बरदस्त हैं, किची किची करते हैं, मेरे मुंह से खाना भी खाते हैं ये। और अगर मेरा कैमरा दिखाए तो ये देखें आप, ये बॉक्स में बैठा हुआ है, ये निकल गया बाहर। अभी मैं इधर के दिखाता हूँ आपको। ये मेल